आपको इन बेसिक शेप और लाइंस की प्रैक्टिस करनी होगी, जैसे कि ओवल शेप, लाइंस, अब पूरे स्केचिंग को देखें और समझें कि किस तरह से ड्राइंग हो रहा है। ओवल शेप और कर्व लाइन की मदद से आपको ड्राइंग पूरा करना है। अब इस बर्ड के अलग अलग अंगों को ड्रॉ करें, जैसे कि पूंछ, पर, चोंच और आँखें, गर्दन, इस तरह से। अब ये तो हुआ बेसिक ड्राइंग। अब शुरू करेंगे फाइनल ड्राइंग, जैसे कि लाइंस और शेडिंग के साथ।
शेडिंग करते समय पेंसिल पर कम ज़्यादा दबाव रखें ताकि लाइट और डार्क ये दोनों तरह की शेडिंग वहाँ पे आ सके। दिखाए गए लाइंस का इस्तेमाल करें जैसे कि ये। तो आप भी ड्राइंग करें इसी तरह से। थैंक यू।